So we are at this location. These are fluorescent firs. फर के जो पेड़ होते हैं उन पे लाइट्स लगी हुई है. They are called fluorescent firs. An amazing experience. Anything nada like that. So you filming them? Yeah. So रंगन पूछ रही थी फिल्मिंग में, मैंने कहा यस. Anywho, मिस्टर हैग्रिड चल. कैनरी वॉर्फ की लाइट्स हैं बहुत ही ज़्यादा सुंदर. आई थिंक वीडियो जो है उसको या फ्लोरोसेंट फर्स, ये वीडियो जो है जस्टिस ही नहीं दे रहा है इसकी यार सुंदरता को. पता है दे आर सो गुड. ला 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 ला. ये टिंगर कौन है? ईसा नाम है इसका, ईसा मसीह.